चले है फेमस कॉकटेल के पास। है चुड़ैल माता मालिक। अरे कौन बोल रहा है? हम अरे हम रसीला आम नहीं दिखता तुझे? और ओके बहन का पूंछ की तरह भी फेमस नहीं है, हम फेमस है बे। अरे ये क्या कह रहे हो? वो भी फेमस है, तुम भी फेमस हो। चल हट, कहाँ वो कहाँ हम, देखता नहीं रसीले आम की तरह बॉडी। अरे देखो तो बहुत गुस्सा हो गया। सॉरी मालिक, उनको बता दो कि हम जैसा कोई नहीं हो, हमारे कूट की भी नहीं।